भाई आपकी गाड़ी सही हो गई। भाई कितने पैसे में? 1000 रुपये हो गए। 1000 रुपये होगा भाई? कितने हुए? भाई आप तो स्पेशल कस्टमर हो, बिल्कुल पैसे नहीं हुए। फ्री में सब फ्री, सब फ्री, नथिंग। भाई फैमिली थी तो क्या भाई? भाई मेरी फैमिली मैं पालूंगा, कौन से पैसे पैसे भूल जाओ। आप आते रहना भाई साहब, आते रहना, नीचे का लॉन कर रख लो भाई, आते रहना। थैंक यू, आपसे काम करके अच्छा लगा, चलो सकते हैं।